राज छुपाने और खामोशी की ताकत। अपने राज सबको मत बताओ, क्योंकि दुनिया में सब सुनने वाले तुम्हारे खैर खवा नहीं होते। खामोशी ताकत है, जितना कम बोलोगे उतना ज्यादा सुनोगे। तुम्हारा सबसे बड़ा हथियार तुम्हारे राज है। तुम्हारा सबसे बड़ा हथियार तुम्हारे राज है। इन्हें खुद तक रखो, इन्हें खुद तक रखो। हर मुस्कुराहट के पीछे सब कुछ कहने की जरूरत नहीं। कुछ बातें दिल में रखना ही बेहतर होता है। कुछ बातें दिल में रखना ही बेहतर होता है। लोग तुम्हारे राज जानकर तुम्हें अपने मफादात को बचाएंगे। तुम्हें मफादात के लिए इस्तेमाल करेंगे। कम बोलना अक्लमंदी है और अपने राज छुपाना दानिशमंदी। जिन्हें तुम सब कुछ बताते हो वही एक दिन तुम्हें सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। अपने ख्वाबों, मंसूबों और तकलीफों को सब पर जाहिर ना करो, क्योंकि कुछ लोग दुआओं में नहीं साजिशों में क्योंकि कुछ लोग दुआओं में नहीं साजिशों में मसरूफ होते हैं। राज वही महफूज रहता है जो जबान से नहीं दिल में रखा जाए। जो तुम्हारे राज नहीं जानता वो तुम्हें कभी तोड़ नहीं सकता। टेक केयर। अपने राज अपने तक ही रखो, तब तुम दुनिया के स्ट्रांग आदमी हो।